अरे दोस्तों, देखो इस बंदे ने क्या कर दिखाया। दरअसल इस लड़के को उसके सभी दोस्त ताने मारते थे और कहते थे तू कभी एक लड़की के लिए एक अंगूठी नहीं बना सकता, ये तेरे बस की बात नहीं है। ये बातें उसे बहुत चुभती थी, लेकिन उसने हार मानने के बजाय इसे चुनौती के रूप में लिया। दिन रात मेहनत की, लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़ों को तराशा, हर डिटेल पर ध्यान दिया और आखिरकार एक खूबसूरत लकड़ी की अंगूठी तैयार कर दी। ये सिर्फ एक अंगूठी नहीं है, ये उसकी मेहनत, जुनून और खुद को साबित करने की ताकत का प्रतीक है। अब मोटू और पतलू में से आप किसको पसंद करेंगे? मेरी तरह मोटू को पसंद करने वाले ही वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।